तो दोस्तों, मैं हूँ आपका भाई, आपकी दुआओं के साथ आ गए हो एक नया वीडियो लेकर। अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास दिए गए हुए बेल आइकन को डंग करके घंटे की तरह बजा दीजिए और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। तो अभी सर्दियों का मौसम आने वाला है, तो अभी ज़्यादातर भाइयों के घर पे एक तरह का बीमारी चल रहा है कि कबूतर, पहले सर्दी लग रही है, कबूतरों को जुकाम हो रहा है और फिर उसके शरीर के अंदर कफ जम रही है। तो इसके लिए आज एक देसी नुस्खा बताऊंगा कि आप कैसे आपके कबूतरों को बिल्कुल ठीक करें। 2 दिन के अंदर आपके कबूतर बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। उसके अंदर, गले के अंदर से घर घर की कोई भी आवाज़ नहीं आएगी। तो ये देसी नुस्खा है, इस नुस्खे को देख लीजिए और जो नए कबूतरबाज है उनके साथ शेयर कीजिए। तो इसके लिए क्या लगेंगी, तो पहले आपको 5 ml सरसों का तेल लेना है, एक सिरिंज के अंदर ले लीजिए। तो उसके बाद क्या, कबूतर को सुबह के टाइम आपको दाना देना होगा, छोटे दाने यूज करना होगा इसके लिए, और रोटी दे। उसके 2 या ढाई घंटे बाद आप कबूतर को सरसों का तेल 5 ml तक जो आपने सिरिंज में लिए थे वो पिला देना है। तो इससे क्या होगा, कबूतर उल्टी करेगा। उल्टी करने से कबूतर के अंदर जितनी भी कफ जमा होकर रही होगी तो वो उल्टी के साथ बाहर आ जाएगी। उसके बाद आपको कबूतर को पानी देना है। पानी देने के बाद और कुछ नहीं करना, कबूतर को छांव में रख देना है और कबूतर के सीने को थोड़ा सा पानी से भिगो दीजिए और छांव में रख दीजिए। तो इससे कबूतर बढ़िया बेहतर फील करेगा। तो उसके बाद शाम के टाइम जब आप कबूतर को दाना दे दे तो उसके बाद क्या करना है, एक लहसुन लेना है, एक कली लहसुन लेना है, उसको छिलके को उतार लीजिए और कबूतर को दे दीजिए। लहसुन को थोड़ा हाथ से पीस ले तो इससे क्या होता है, हजम बहुत ही जल्दी होता है और कोई भी तरह की दिक्कत नहीं होती उसे हजम करने में। उसके बाद वाले दिन जब आप कबूतर को दाना दे, उस दाने देने के बाद एक टैबलेट आती है सिफ्रॉन 250, मैं फोटो शो कर रहा हूँ, देख लीजिए। सिफ्रॉन 250 ये टैबलेट चौथा भाग देना है आपको कबूतर को। सुबह के टाइम एक बार, शाम के टाइम में एक बार, 2 बार दे दे, कबूतर बिल्कुल फिट हो जाएंगे और कोई भी उसे प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाइए, सब्सक्राइब कर लीजिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।